सबसे पहले तो तुम्हें एग्रेसिवली हॉर्न बजाना है और सबको बताना है कि भाई मेरे तो लोड़े लगने वाले हैं। अगर तुम नहीं चाहते कि तुम्हारे भी लगे तो साइड हो जाओ। मान के चलो तुम्हारे टू व्हीलर्स के ब्रेक नहीं लग रहे हैं, तो इस सिचुएशन में क्या करोगे? ये मत कर लेना, वरना अगली बार बाइक ही नहीं चला पाओगे। देखो अब ये सिचुएशन डेंजरस भी है और रिस्की भी है, तो अब इसमें करें क्या? मेरे पास एक चमत्कारिक उपाय है और उस उपाय को हम बोलेंगे इंजन ब्रेकिंग। चलो जल्दी से बता देता हूँ कि इंजन ब्रेकिंग के थ्रू अपने गाड़ी को रोके कैसे या फिर स्लो डाउन कैसे कर। सबसे पहले तो तुम्हें ये करना है कि थ्रोटल एकदम छोड़ देना, ठीक है? छोड़ देना मतलब उस पर कोई बूम बूम नहीं करना, ठीक है? और फिर गाड़ी के गियर्स को धीरे धीरे उतारना है जब तक गाड़ी तुम्हारी फर्स्ट गियर में आकर के स्लो डाउन ना हो जाए, ठीक है? और ऑल सेट, तुम्हारी गाड़ी स्लो डाउन हो चुकी है, तुम उसको आसानी से रोक भी सकते। अब देखो इमरजेंसी सिचुएशन के लिए भी बात कर रहे थे कि भाई रेंज एकदम कम है, तुम्हें फटाक से गाड़ी रोकना है, तो उसके लिए भी उपाय है। चलो मेरे साथ सब बोलेंगे। हे भगवान, हमसे जो भी पाप हुए हैं उन्हें माफ करना, हम तेरी शरण में